हेलो गाइस, पीछे फ्यूज़ बॉक्स में बिजली नहीं आ रहा है। ये ये ख़राब है। इसमें एक फ्यूज़ आता है इसके अंदर, वो ख़राब है। पीछे सीट के अंदर फ्यूज़ बॉक्स में बिजली नहीं आ रहा है। देखो, इधर सीट का नीचे एक फ्यूज़ बॉक्स है, इसमें बिजली नहीं आ रहा है। देखो, सब्सक्राइब करो भाई, शेयर करो, कमेंट करो। ओके, कुछ प्रॉब्लम है तो पूछो। देखो, इसमें बिजली नहीं आ रहा है। देखो, इसमें बिजली नहीं आ रहा है। वो उधर से आगे से आते हैं इसमें बिजली। ये ख़राब है। इसके अंदर एक फ्यूज़ आता है। देखो, ऐसा वाला एक फ्यूज़ आता है, वो ख़राब है। इसके लिए ये बाकी फ्यूज़ सही है, ये सब सही है। ये फ्यूज़ ख़राब है। देखो, ये फ्यूज़ में कंटिन्यूटी नहीं है, बाकी का सही है। ओके, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो, शेयर करो।